Go. बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट तेज पुणी आसूची आउ एक लघुचाप नवेम्बर में पुणी लघुचाप प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना जारी कला पानीपाग विभाग एपटे 24 घंटे बिजुली घड़घड़ी सहित प्रबल वर्षार संभावना सेपटे बात्या क्षयक्षतिर आकलन कर विभाग जाना संपूर्ण डिटेल्स इनफर्मेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांगसाथी मान भिडियोटी को सेयार करनी जदि फ्रेंड्स आपने आमर चैनल नुआ ही वीडियो देखुं पूर्व केवे सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखिता तेज आसंता काली उत्तर आंडमान सागर तथा पूर्व केन्द्रीय बंगोपसागर लघुचाप सृष्टि होवार संभावना ओडिशा पर कम रहिबो प्रभाव किंतु बात्या मंथार अवशिष्टांश बर्तमान बिहार उपर सक्रिय रही तेज जहाँ प्रभाव में ओडिशा मध्य को बर्तमान पूर्वाली वायु प्रवेश करुचे आज पश्चिम और उत्तर ओडिशा रे वर्षा संभावना रही बेले आसंता काली राज्यर अधिकांश स्थान में घड़घड़ी सहित वर्षा होवार संभावना रही तेज आसंता 24 घंटा गंजाम गजपति नयगढ़ पुरी खोर्धा कटक जगतसिंहपुर केन्द्रापड़ा जाजपुर भद्रक अनुगुल ढेंकानाल बालेश्वर मयूरभंज केन्दुझर देवगढ़ संबलपुर बरगढ़ झारसुगुड़ा सुंदरगढ़ आदि किछि अंचल में हल्का मध्यम धरणर वर्षा होवार संभावना रही एपटे आज राज्य को फेरुछि शीत राज्यर दक्षिण अभ्यंतरण और उत्तर अभ्यंतरण विभिन्न स्थान में अनुभूत हो प्रबल ठंडा राज्य मध्य को प्रवेश करुछि उत्तर पश्चिम दिगरू शुष्क ठंडा वायु प्रभाव 1 ରୁ 2 डिग्री कमिब रातिर तापमात्रा आसंता 2 तारिख सारा राज्य में कमिब रातिर तापमात्रा राज्य में अनुभूत हो शीत 2 ରୁ 3 दिन मध्य 3 ରୁ 4 डिग्री कमिब रातिर तापमात्रा एबे पानीपाग विशेषज्ञ आकलन विलंब आसी शीघ्र चलीज चलित वर्ष शीत अक्टोबर ରୁ नवेम्बर बात्यार मास होता बेले विभिन्न पानीपाग नियामकों को नहीं आर्द्रतार मात्रा अधिक रोचे जो बर्तमान गुड़गुड़ी अनुभूत होती तेणु नियामक गुड़िकर परिसमाप्ति सहित आर्द्रतार परिमाण कमिले राज्य में कमिब रातिर तापमात्रा एवं अनुभूत हो शीत चलित वर्ष अक्टोबर शेष होगा बसला हेले बर्तमान पर्यंत शीतर देखा ना गत किछि दिन धरी वर्षा लगी रही बेले शीतर देखा ना राज्य में तेज खूब शीघ्र शीत होगा सहित वर्षा छाड़ा पर अधिक अधिक शीत अनुभूत होवार संभावना रही तेज रविवार ठारू राज्यर यू जिले में पड़ो पहली शीत यू जिले में खसब तापमात्रा तेज बात्यार प्रभाव कमिबा पर राज्य में उत्तरा पवन बहिबा आरंभ होइछे फल रविवार ठारू पहली शीत अनुभूत हो बोली पानीपाग विशेषज्ञ डॉक्टर सुरेन्द्रनाथ पशुपालक कहते तेज नवेम्बर 2 तारिख आड़क सारा राज्य में तापमात्रा 3 ରୁ 4 डिग्री पर्यंत ह्रास पाइब उत्तर ओडिशार कंधमाल जाकि बालीगुड़ा फुलबाणी और गजपति गदापुर मोहनार सर्वनिम्न तापमात्रा 20 डिग्री तलक खसीपे झारसुगुड़ा राउरकेला पाहालाड़ा बादाम पहाड़ और बहलदारे 15 ରୁ 17 डिग्री बालीगुड़ा दारिंगबाड़ी गदापुर मोहनारे 17 ରୁ 18 डिग्री या सहित दिल्ली चंडीगढ़ और लुधियाना तापमात्रा सह सामान रही है एवं राजधानी भुवनेश्वर में रातिर तापमात्रा नवेम्बर 5 सुधा 20 डिग्री तलक खसब यापर नवेम्बर 1 ରୁ खोर्धा और उत्तर उपकूल जिले में हालका मध्यम धरण वर्षा हो 31 तारिख में म्यांमार उपकूल में घूर्णिबलय संभावना रही किंतु उत्तर पवन बढ़िबारु यह घनीभूत हेबो कि नहीं 2 तारिख आड़क स्पष्ट हेब